हेलो गाइस, ये बाइक की आज सर्विस हो रही है। अगर आपको भी ऐसी सर्विस करनी है तो आप इस वीडियो को देख के अपने घर पे खुद सर्विस आप कर सकते हैं। देखिए गाइस, ये कैसे सर्विस कर रहे हैं, कितनी फास्टिंग है इनके अंदर गाइस। साथ में क्लच प्लेट भी चेंज हो रही है इसकी। अच्छी सर्विस करते हैं ये लोग। आप खुद घर पे बैठ के कर सकते हैं, बस वीडियो को ध्यान से देखिएगा आप। तो गाइस, फाइनली यहाँ पे आप सर्विस हो चुकी है। अगर आपने वीडियो को पूरा देखा होगा तो आपको समझ ज़रूर आया होगा कि सर्विस कैसे की जाती है। आप ये बैठे घर कर सकते हैं। थैंक यू गाइस।